जय भोले बाबा जी की, भोले बाबा जी की कृपा से जय भोले जी की सेवा समिति के साथ यात्रा पे जाने वाले श्रद्धालु नई दिल्ली प्लेटफार्म नंबर 7 पे पिलर नंबर 6 और 7 के बीच में इकट्ठे हो रहे हैं। जो भी यात्री जय भोले जी की सेवा समिति के साथ श्री अमरनाथ जी की पवित्र यात्रा पे जाने के इच्छुक हैं, जिन्होंने अपने परमिट आई कार्ड बनवा रखे हैं, वो कृपा करके यहाँ पे आएँ। यहाँ पे आके अपने कैप आई कार्ड बैग टैग लें और यात्रा का आरंभ करें। जय भोले जी की। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव।